बंधुगण आजिकल आमको सबुबले कोरोना भाइरस डर लगी रही। एमितिरे आम लंग्स ठीक रहिबा बहुत जरूरी अटे। आपण को थंडा काश न हो, आपणकर छाती रे कफ न जमु। तेबे आज भिडियो सही विषय रे आपण छाती गलारे जमा कफ को केमिति काढ़िबे सेथिपई आज मु आपणक सहित दुईटी घरे उपचार शेयर करिबी। दुईटी जाक घरे उपचार को आपणांतु। जदि आपणकु कोल्ड बा कफ भली समस्या हुई अछि तेबे आपण यहाकु निहाती ट्राई करंतु। जदि किछि भी समस्या नाही तेबे दिन रे आपण थरे यहाकु निहाती सेवन करि परिबे। एहा द्वारा आपणकर लंग्स सफा रहिबो एवं आपणकर इम्युनिटी पावर मध्य बढ़िबो एवं आपणकु थंडा काश भली समस्या भोगिबाकु पड़िबो नाही। सेथिपई भिडियो को शेष पर्यंत निहाती देखंतु। ताहा पूर्व ए भिडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। बंधुगण एही रेमेडी को बनाइबा पई आपणकु प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे सुंठी पाउडर। एठारे मो आधा चामच सुंठी पाउडर प्रयोग करिअछि। सुंठी पाउडर सुखिला अदारू करा जाई थाए। सुखिला अदा बा सुंठी आपणकु कोनोसी भी तेजराती दुकानरू बहुत सहजरे मिल जिवो। एहा आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक लाभदायक होई थाए। यह एंटी बैक्टेरियल एवं एंटी इन्फ्लामेटरी गुण रे भरपूर अटे। यह बातनाशक बा कफनाशक अटे। एबे हमको द्वितीय सामग्री एथिपई आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे गोलमरीच गुंड। गोलमरीच गुंड आपण घरे बनाई पारिबे। एठारे मु चिमुटाई गोलमरीच गुंड नेई अछि। 4 ରୁ 5ଟି गोलमरीच को कुटी आपण एमिति गुंड प्रस्तुत करंतु। यह थंडा काश एवं ज्वर भली समस्या पई बहुत अधिक लाभदायक होई थाए। बेसिकरी यह काश बा कफ भली समस्या रे बहुत भल फायदा देई थाए। छाती एवं गलार कफ को काढ़िबा पई मध्य यह बहुत अधिक लाभदायक होई थाए। तृतीय सामग्री आपण को एथिपई आवश्यक ताहा अटे हळदी पाउडर। जेतिके मात्रा रे आमे गोलमरीच गुंड नै अछु सेतिक मात्रा रे आपण हळदी गुंडर मध्य एथिरे प्रयोग करंतु। ऑर्गेनिक हळदी रे आपण एथिरे प्रयोग करंतु। आपण मार्केट रु मिलुथिबा हळदी रो प्रयोग न करी हळदी खंड नै आसंतु एवं सही हळदी को गुंड करी आपण एथिरे प्रयोग करंतु। हळदी एंटी बैक्टेरियल एवं एंटी इन्फ्लामेटरी गुण रे भरपूर अटे। यह आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को कंट्रोल करने सहित आपणकर शरीर को विभिन्न प्रकार इन्फेक्शन रु बचाई थाए। आपण एही रेमेडी रे हळदीर प्रयोग निहाती करंतु। एबे ही 3टी पाउडर को आपण भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। एबे आपण एथिरे 1 चामच महू मिसांतु। एबे आपण एहाकू भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। एहार एक पेस्ट प्रस्तुत करंतु। जदि आपण महूर सेवन करंती नाही तेबे आपण एथिरे गुड़ मध्य मिसेई पारिबे। 5 ରୁ 10 वर्षर छोट पिलांकु जदि देउअछंती तेबे आपण आधा चामच कम नहीं पारिबे। दिन रे 2 ରୁ 3 थर आपण तांकु चटेई दियंतु। बड़ लोक माने दिन रे 2 ରୁ 3 थर 1 चामच लेखा एहार सेवन करंतु। एहार सेवन परे तुरंत आपण पानी रे सेवन करंतु नाही। 10 मिनिट पर्यंत वेट करंतु। तापर आपण अल्प उषुम पानी रे सेवन करि पारिबे। सर्वदा आपण उषुम पानी रे सेवन करंतु कारण उषुम पानी रे सेवन द्वारा मध्य आपणकर छातीर कफ बाहरी जाए। यह सहित गार्गलिंग आपण निहाती करंतु। गार्गलिंग पाई आपनको एक प्रकार पानी रो आवश्यकता पड़िबो। सेथिपई आपण 1 ग्लास उषुम पानी नियंतु। एबे आपण एथिरे चिमुटाए हळदी गुंड मिसांतु। एबे आपण एथिरे चिमुटाए संध्याब लूण मिसांतु। संध्याब लूण जदि नाही तेबे आपण एथिरे नॉर्मल लूणर मध्य प्रयोग करि पारिबे। एबे आपण अल्प मात्रा रे महू एथिरे मिसांतु। एबे एहाकू भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। एहाकू आपण पियंतु नाही। एथिरे केवल आपण गार्गलिंग करंतु। दिन रे 3 थर एही प्रक्रिया करंतु। एहा द्वारा आपणकर कफ दूर हेबा सहित जदि आपणकर गला संक्रमित हुई अछि, गला फुली अछि, स्वर बदली जाइछि किंबा टन्सिल भली समस्या अछि सही समस्त समस्या रु एहा आपणको आराम पहुंचाइबो। प्रथम दिनर प्रयोग द्वारा आपणको फरक देखा जिबाकू लागिबो। आपण निहाती थरे एहार प्रयोग करि देखंतु। तेबे आपणको ए भिडियोटी किपरि लागिला हमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।